जय हिंद एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों, हम हो चुके हैं अभी कल्चर के लिए तैयार। आज है हमारा कल्चरल प्रोग्राम और मैं आपको अपने बड़ी से दिखाती हूँ कि कैसे दिख रही है। नेहा तो अभी तैयार नहीं हुई है, तभी तक नेहा आपको ब्लॉगिंग करके दिखाएगी। नेहा हाय दोस्तों, जय हिंद एवरीवन। तो गाइस, मैं आगे जैसा भी होगा इनका प्रोग्राम दिखाते रहूँगी आपको और आप बने रहिए हम के चैनल के साथ। ताकि मैं आपको इनका प्रोग्राम दिखा सकूँ। बाकी दोस्तों मिलते हैं थोड़ी देर बाद। बाय बाय। ये रही हमारी मैम और मुझे नहीं आता है डांस करना। मैं आता है मैं एक स्टेप याद नहीं है दोस्तों, जो होगा देखा जाएगा। इतना खुल रही है मैम, झूठ बोल रही है और मैम को सबसे अच्छा डांस करना आता है। और ये हमेशा एक बार हमको ठगा रहे दोस्तों, आपने कोई इतना अच्छा डांस कर रहे नहीं है। और ये रही प्रिया। प्रिया हाय हाय गाइस। दोस्तों, अभी हमारा डांस पूरा हो चुका है। अभी हम डांस करके और हम यहाँ पे डांस की क्लिप डाल देंगे जो भी हमने डांस किया। इसके बाद हमारा सॉन्ग है। अभी आपको नेहा दूसरे लुक में दिखाई देगी थोड़ी देर बाद। तो इसके बाद हमारा सॉन्ग होगा और इन कपड़ों में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। हाँ। देवताओं का निवास है उत्तराखंड, प्यार सत्कार और संस्कार है उत्तराखंड। आवा हम तुमते अपनी संस्कृति की यो झलक दिखाना। डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओर के ओढ़नी वादियां गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। हो पिजोरे मेरे पहाड़ को, हो पिजोरे मेरे पहाड़ को। ठंडो पानी ठंडो पानी। तो हम आ चुके हैं कॉलेज से और आज हमारा कल्चर भी हो चुका है। आज का दिन फर्स्ट सेकंड का हमारा बहुत ही अच्छा गया। और ये रहे हमारे बडीज। में तब तक के लिए बाय। जय हिंद। बाय बाय दोस्तों। बाय। चले अपन ब्लॉग चल रहे। ये है उधर की साइड और हम जाते हैं यहाँ पे से इधर। यहाँ से हम मतलब हमारा रूम इधर की साइड है और वो रहते हैं उधर की साइड। तो मैं अब ब्लॉग सौंपती हूँ नेहा को। हमेशा की तरह ब्लॉगिंग की अंत तक मैं ही करती हूँ जो भी है। क्या बोला मैंने, पता तो दोस्तों, हमारा कल्चर भी हो चुका है। तो आप देख सकते हो हम आ रहे हैं सिंगिंग में फर्स्ट और ये लोग आ रहे हैं ग्रुप डांस में सेकेंड। तो पता नहीं, मतलब परसों हमको प्राइज़ मिलेगा। तो बता रहे हैं आपको परसों तक मिलते हैं परसों। बाय बाय। बाय बोलो दोस्तों। बाय। दोस्तों, हमें भूख लग गई थी और हम यहाँ पे कुरकुरा खा रहे हैं और ये देख लिया।